ساءت اتصالي بربي إلهي لقياه أنس والسجود له ارتقاء يحب سجودي ويغسل ذنبي وتحفني فيها ملائكة السماء صلاة اتصالي مليك يوم الدين يدعوني نداء كي أستعين بنوره وهداه يصغي إلي ويستجيب الأمنيات ويزيدني أملا بنيل رضاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهني في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. چلیے ہم چلتے ہیں دعاء استفتاح. تو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تو یہ کلمات پڑھتے. اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے. اوکے. یہ بہت ہی کامن اور یوزول پڑھی جانے والی دعا ہے. الحمدللہ یہ بھی اوتھینٹک ہے، ریکمینڈڈ ہے. لیکن یاد رکھیے کہ سنت سے سات دعائیں استفتاح نریٹڈ ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اوتھینٹیکلی. تو اگر دوسری جگہ آپ کو کوئی اور دعا ملے اور وہ جو ہے اوتھینٹیکلی نریٹڈ ہو تو اس کو غلط مت سمجھیے. اوکے. یہاں پر ہم دو کا ذکر کر رہے ہیں، بٹ دے آر سیون دعائیں استفتاح نریٹڈ. اوکے. اب دعائیں استفتاح جو ہے سنت ہے، فرض نہیں ہے. گو بیک ٹو ون ٹاپک. اب دیکھیے نماز سے ریلیٹڈ، اب یہ کورس شروع ہونے سے پہلے ہی مجھے میسجز آنے لگے کہ دیکھیے آپ تو دعا کا ایکسپلینیشن یہاں پر سکھا رہی ہیں، لیکن وی وانٹ ٹو نو دی ایگزیکٹ میتھڈ آف پریئنگ. تو الحمدللہ دارالعرفم میں نماز طہارت اور نماز کے احکامات پر ایک فقہ کورس ہے جس میں ڈیٹیلڈ ایکسپلینیشن ہے کہ سنت سے نماز کس طرح سے ادا کرنی چاہیے. کیونکہ نماز سے ریلیٹڈ بہت سارے کوشچنس ہوتے ہیں، جیسے کہ تشہد بھول گئے تو کیا کرنا، کیا استفتاح سنت ہے یا فرض ہے، کیا اعوذ باللہ سنت ہے یا فرض ہے، پھر جو ہے جیسے کہ ہم لوگ تکبیر تحریمہ لیے، بہت سارے لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ یہ فرض ہے، نماز نہیں ہوتی اس سے، اس کے بغیر. پھر رکوع سجود بھول گئے تو کیا کرنا، پھر سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھنا ہے یا نہیں، پھر سجدہ سہو کس طرح سے کرنا، وتر کی نماز سے ریلیٹڈ کتنے لوگوں کے کتنے کتنے سوال ہوتے ہیں. تو اس طرح کے کئی ڈاؤٹس کو دور کرنے کے لیے الحمدللہ دارالعلوم میں ایک کورس ہے، فقہ اس سے ریلیٹڈ فقہ 2 کر کے ہے، یہ ویب سائٹ ہے. اگر آپ کو اف یو وانٹ ٹو ڈو دا کورس تو نوٹ ڈاؤن دی لنک. اور یاد رکھیے کہ اقیم السلام میں ہم لوگ کیا کیا پوائنٹس لیے تھے، اس میں جو ہے یہاں تو الحمدللہ وی آر کورنگ دی خشوع پارٹ، لیکن سنت سے نماز ادا کرنا از آلسو ا پارٹ آف اقیم السلام کی طرف. سبحانک، اب یہ سبحانک دو ورڈ ہیں، سبحان اور کا، یعنی کہ کا ریفرنگ ٹو اللہ تعالی. سبحانک، سبحان آیا ہے لفظ، سبحان لفظ آیا ہے تسبیح سے، یعنی کہ اللہ کی پاکی بیان کرنا، اللہ کو پاک قرار سوری ڈکلیئر کرنا، ہر طرح کے کمی سے، کوتاہی سے، ڈیفیشینسی سے، خرابی سے، شارٹ کمنگ سے، نقص سے، ہر نیگیٹو چیز سے اللہ تعالیٰ کو پاک کرنا،
इसे कहते हैं सुभान अल्लाह। ओके, अब अल्लाह ताला पाक है, सिर्फ जबान से नहीं, दिल से उसको मानना और यकीन करना। और अगर जब वे आर सेइंग कि अल्लाह ताला इज क्लीन फ्रॉम ऑल इम्परफेक्शन, तो इट मीन्स कि अल्लाह ताला इज परफेक्ट। तो अल्लाह ताला इज परफेक्ट और उसमें कोई कमी नहीं है। तो अल्लाह ताला पाक है कैसे? सबसे पहले हर तरह के इम्परफेक्शन से, उनमें कोई कमी नहीं, कोई डिफिशियंसी नहीं, कोई शॉर्टकमिंग्स नहीं है। ना उसकी जात में कोई कमी है, ना उसकी सिफात में कोई कमी है। लोग देखिए, लोग कहते हैं, अब इसका जो है एक्सप्लेनेशन के लिए एग्जांपल देखिए, लोग कहते हैं कि अल्लाह राजिक है तो लोग भूखे क्यों हैं? नाउज बिल्ला, अल्लाह पाक है ऐसी बातों से। ये अल्लाह की कंप्लीट हिकमत है, जिसे चाहे देता है और जिसे चाहे रोक लेता है। कुरान में भी आता है, लोग कहते हैं हम गनी हैं, अल्लाह मोहताज है। नाउज बिल्ला, अल्लाह इज फ्री फ्रॉम ऑल काइंड ऑफ लाइज एट्रीब्यूटेड टू हिम बाई द इग्नोरेंट हेटर्स। जो ये जो जाहिल लोग कहते हैं अल्लाह ताला के बारे में ऐसी ऐसी बातें, अल्लाह ताला इज फ्री, ही इज परफेक्ट। अल्लाह ताला ऐसे इल्जामों से फ्री है, पाक है, ही इज कंप्लीट, ही इज परफेक्ट। उनके अल्लाह ताला के फैसले परफेक्ट है, अल्लाह ताला के काम परफेक्ट है, अल्लाह ताला के इरादे परफेक्ट है। हर चीज परफेक्टली प्लान की गई है, उसमें कोई कमी कोई नुक्स नहीं। अल्लाह ताला की मखलूक इम्परफेक्ट है, अल्लाह ताला इज परफेक्ट। फिर अल्लाह ताला पाक है हर तरह के एसोसिएशन से, हर तरह के शिर्क से। जो भी लोग अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हैं, कोई चीज है, इंसान है, जानवर है, बुत है, फरिश्ते हैं, अल्लाह पाक है इन इल्जामों से। कि अल्लाह का अल्लाह लोग कहते हैं अल्लाह ताला की औलाद है, नऊज बिल्ला, अल्लाह ताला पाक है ऐसे चीजों से। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह को किसी बेटे बीवी की फ्रेंड की हेल्पर की जरूरत नहीं, ना उसकी जात में कोई शरीक है, ना उसकी सास सिफात में कोई शरीक है। खालिक मालिक राजक हादी सब वही, एक वाहिद, ना कोई और रिस्क देने वाला, ना कोई और बारिश बरसाने वाला, और ना कोई ये सारी चीजें करते हैं, और ना कोई इन चीजों में कोई मदाखलत है। सिर्फ अल्लाह ताला ही एक इला है, किसी यही है सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह ताला पाक है हर तरह के कंपैरिजन से। जब लोग मुतशाबिहात आयतों में पढ़ने लगते हैं तो कंपैरिजन करने लगते हैं कि अल्लाह ताला यद अल्लाह कहा गया तो अल्लाह ताला का हाथ ऐसा है, अल्लाह ताला की कुर्सी ऐसा है, अल्लाह ताला इस तरह से कुर्सी पर चढ़े होंगे, अर्श पर चढ़े होंगे, इस तरह की बातें कहने लगते हैं। तो अल्लाह ताला पाक है, लैस का मिस्ली शयउन, उस जैसा कोई नहीं और किसी ने उसे नहीं देखा। हम इस तरह के कंपैरिजन नहीं कर सकते, अगर लोग करते हैं तो भी अल्लाह ताला पाक है इन बातों से। तो देखिए, इस एक लफ्ज सुभान अल्लाह या सुभानका जैसे कि मैं बोली का इज मेंशनिंग अल्लाह, व्हेन रेफरिंग बैक टू अल्लाह, तो सुभान अल्लाह में कितना खजाना छुपा हुआ है। हम सिर्फ जुबान से अदा कर देते हैं उसके माने को समझे बगैर। ये बहुत हेवी कलिमात है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब सुभान अल्लाह कहें तो ये सारी चीजें दिमाग में रख के सुभान अल्लाह कहें, चाहे नमाज के बाहर करें या कहें या नमाज के अंदर कहें। और ये सुभान अल्लाह जो है हम रुकू में भी कहेंगे, सुजूद में भी कहेंगे इंशाल्लाह, और नमाज के बाद भी इसका जिक्र आएगा। तो इसको अच्छी तरीके से समझिए, अगर नहीं दिमाग में गया तो प्लीज गो बैक टू द रिकॉर्डिंग, लिसन अगेन, और एक बार अपने बच्चों को इसका एक्सप्लेनेशन जरूर सिखाइए। तो यहां पर जब हम अल्लाह ताला को हर इम्परफेक्शन से, हर कमी, हर नक्श से पाक कर रहे हैं, हम हर नेगेटिव बात से अल्लाह ताला को दूर कर रहे हैं, हर तरह की नेगेटिविटी को जो लोग एट्रीब्यूट करते हैं अल्लाह ताला की तरफ से, उससे अल्लाह ताला को पाक कर रहे हैं। दे आर नेगेटिंग द नेगेटिव एट्रीब्यूट टू अल्लाह बाय सेइंग सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह कहना अल्लाह ताला को पाक डिक्लेयर करना है। फिर नेक्स्ट आता है अल्हम्दुलिल्लाह, सुभानका अल्लाहुम्मा, सॉरी सुभानका
सुभानक अल्लाहुम्मा वो भी हमदी का। तो अल्हम्दुलिल्लाह है क्या है, तारीफ और शुक्र, हर भलाई हर गुडनेस हम अल्लाह ताला के लिए बोलते हैं। अल्लाह के लिए कहकर हम तमाम पॉजिटिविटी अल्लाह के लिए अफर्म कर रहे हैं कि या अल्लाह आसमान और जमीन की पैदाइश में, तेरे फैसलों में, तेरी हिकमतों में, तेरे स्ट्रेंथ में, तेरे कैपेबिलिटीज में, तेरे यूनिकनेस में, तेरे हर अच्छे अच्छे नाम और सिफात एक्सेट्रा हम सही दिल से तारीफ करते हैं या अल्लाह। और ये सारी चीजें दुनिया में अल्लाह ताला ने किसके लिए बनाई, हमारे लिए, इंसान के लिए। तो इसलिए हम अल्लाह ताला की तारीफ भी करते हैं, अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करते हैं। गोया कि अल्हम्दुलिल्लाह कहकर हम तमाम पॉजिटिविटी अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करते हैं। वी आर अफर्मिंग एवरी पॉजिटिव एट्रीब्यूट टू अल्लाह। अगर किसी के पास स्ट्रेंथ है, कैपेबिलिटीज है, अगर हिकमतें हैं, तो ये सारी अल्लाह ताला की तरफ से, ही इज द सोर्स ऑफ ऑल दीज थिंग्स। तो तारीफ भी सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए। वो तबारक, बरकत से है ये लफ्ज़। और बरकत, तबारक बहुत ज्यादा बरकतों वाला है। ओके, अब बरकत क्या लफ्ज़ है? कोई भी चीज या काम में एक्सपेक्टेशन से ज्यादा रिजल्ट मिलना, इसे बरकत कहते हैं। कोई भी चीज है, फॉर एग्जाम्पल वक्त है आपके पास, इमेजिन करिए उस वक्त में अनइमेजिनरी काम आप, अगर उस वक्त में यूजुअली आप उतना काम नहीं कर पाते, लेकिन उस वक्त में अगर आप यू अकम्प्लिश अ लॉट ऑफ थिंग्स, तो इट मीन्स के आपके वक्त में बरकत है। बहुत ज्यादा भलाई हासिल होना, ग्रोथ होना, और वो जो इंक्रीज है, वो जो भलाई है आपके इसमें, वो हमेशा रहना, उसको बरकत कहते हैं। ओके, बरकत इज द अटैचमेंट ऑफ डिवाइन गुडनेस टू अ थिंग। अल्लाह ताला की तरफ से एक डिवाइन अटैचमेंट है उस चीज से, जिसमें उस जिसकी वजह से क्या होता है, थोड़ी चीज में भी आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलता है, बहुत ज्यादा फायदा उससे हासिल होता है। तो इस ये है माना बरकत का। तो तबारक बहुत बरकतों वाला है, इसका क्या मतलब है? अब तबारक का बरकतों वाला है क्या, इस्मु का नाम तेरा। अब कई जगह पर हमें कुरान में तबारक अल्लाह, तबारक ता, तबारक अल्लज़ी एक्सेट्रा यूज हुआ है अल्लाह के लिए, अल्लाह बरकत वाला है बोलने के लिए, तबारक अल्लाह, तबारक ता, तबारक अल्लज़ी। लेकिन यहां पर या अल्लाह तू बरकतों वाला है कहने के बजाय तेरा नाम बहुत बरकतों वाला है, यह कहने का क्या मतलब है? तबारक तू का कहने का क्या मतलब है? अगेन इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के लिए कुछ का एग्जांपल है कि या अल्लाह तेरा नाम ही इतना बरकतों वाला है, तो तू कितना बरकतों वाला होगा। इसमें उनकी बलावत की झलक नजर आती है। ओके, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का जिसका मैं हम आप तक बोले कर रहे हैं कि एंड इन एवरी दुआ यू विल सी कि हाउ परफेक्टली द वर्ड्स आर प्लेस्ड। फिर एक और तबारक अस्मु कहने का एक ये है कि अल्लाह इज द सोर्स ऑफ ऑल ब्लेसिंग, तमाम ब्लेसिंग्स आर फ्रॉम अल्लाह, तमाम बरकतें उसी से हैं, उसी की तरफ से हैं। लेकिन हम इन बरकतों को हासिल किस तरह कर सकते हैं? हाउ कैन वी हैव एक्सेस टू दिस बरकत? ये बरकतें हम एक्सेस करते हैं, कर सकते हैं अल्लाह ताला के नाम के साथ, उसके कलाम के साथ, उसको कलाम, उसका कलाम लेने से। अल्लाह की, अल्लाह का नाम फुल ऑफ बरका है। अगर हम अल्लाह का नाम लेकर कोई चीज करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर बिस्मिल्लाह कहकर कोई चीज करते हैं, तो हमारे थोड़े स्मॉल एफर्ट में जो है अन इमेजिनरी जो है पावर उसमें आ जाता है, और उसके रिजल्ट जो है बहुत ज्यादा हमें मिलते हैं। इसीलिए एक मुसलमान अपनी जिंदगी में हर लम्हा अल्लाह ताला का नाम लेता है, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह, इख्तिताम पर अल्हम्दुलिल्लाह, कोई चीज अच्छी लगे तो माशाल्लाह, कोई काम करने का इरादा हो तो इंशाल्लाह, बारकअल्लाह, हर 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 मोमेंट में एक मुसलमान जो है अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला के नाम लेकर उससे बरकतें हासिल करता है। तो इसीलिए यहाँ पर भी अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका, या अल्लाह तेरा नाम बहुत बरकतों वाला है। फिर व तआला जद्दुका, तआला कहते हैं बहुत हाई, बहुत ऊंचा, हाई एग्जॉल्टेड जिसे बोलते हैं ना इंग्लिश में, बुलंद, आला, उलुवन से है ये, हाईली रेज्ड, हाई इन रैंक, एलिवेटेड जिसे बोलते हैं ना, एक एलिवेटेड पोजिशन, हाई ऊंचा पोजिशन, हाईएस्ट पोजिशन, वह आला। और सिर्फ आला नहीं, जैसे कि मैं बोली कि हाईएस्ट यानी कि मुबालिगे का सिगा है, बहुत ज्यादा एग्जॉल्टेड, बहुत ज्यादा बुलंद है। क्या है बहुत ज्यादा बुलंद? वह आला और बुलंद है जद्दू का। ये लफ्ज जो है जद, जद से मुराद है अल्लाह ताला की आजमत, उसकी हुकूमत, उसका स्टेटस, उसका पोजीशन, उसका पावर, उसकी अथॉरिटी, उसका जो है डिसीशन पावर, उसका फैसला, उसकी डिक्री, उसका जो है इख्तियार, ये सारे जो है आला है। तेरा जग हर चीज से हाई है, रेस्ड है, हाई इन एस्टीम है, इन ऑनर है, यानी कि अल्लाह ताला की आजमत बहुत आला है, अल्लाह ताला का स्टेटस बहुत आला है, अल्लाह ताला का पावर और अथॉरिटी बहुत आला है, अल्लाह ताला का डिसीशन बहुत आला है। ये लफ्ज जद जो है, ये जो है आगे भी नमाज के बाद के अस्कार में भी ये वर्ड आएगा, तो इसको याद रखिए। लेकिन वहां पर इंसानों के लिए मंसूब किया जाएगा ये वर्ड लफ्ज, ये लफ्ज जद यहाँ पर अल्लाह ताला के लिए बोला जा रहा है, तो देयर वी विल सी के इंसानों के लिए जब जब यूज हुआ तो वो उसका मतलब क्या आएगा इंशाल्लाह। ओके, तो ये वर्ड याद रखिए। वाला जद्द का, तो तेरा जद बहुत आला है, वला इलाहा गैरुक, और नहीं है कोई इलाह तेरे सिवा, वला इलाहा, और ये जो लाम है ना वला, ये मामूली ला नहीं है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं ला बोले तो नहीं, नहीं, यहाँ पर ला यानी कि स्पेशल ला है ये। इट मीन्स के हरगिज नहीं, हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल, एब्सोल्यूटली नो, एब्सोल्यूटली कोई इलाह नहीं है। इलाह कहते हैं वो जिसकी, वो एंटिटी जिसकी इबादत की जाए, हरगिज कोई इबादत के लायक है ही नहीं, गैरुक तेरे सिवा, का रेफरिंग टू अल्लाह ताला। इस दुआ में बहुत ही ज्यादा एस्टीम्ड और आला अल्फाज यूज किए गए हैं अल्लाह ताला की तारीफ के लिए, अल्लाह ताला की तस्बीह के लिए। और हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की रिवायत है सिलसिला सहीहा में है यह हदीस, बेशक अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा महबूब कलाम यह है कि बंदा कहे सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका। तो ये अल्लाह ताला के बहुत महबूब कलिमात है, तो इनको भी नमाज में जो है इंक्लूड करें, कभी ये दुआ पढ़ लीजिए, कभी वो पढ़ लीजिए। ओके, तो दिस विल ब्रिंग क्या बोलते हैं इंटरेस्ट नमाज में इंशाल्लाह ताला आएगा। पहले तो तकबीर तहरीमा पढ़े, फिर दुआए इस्तफ्ताह पढ़े, राइट। फिर हम क्या पढ़ेंगे, तअब्बुल, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान निर्रजीम, मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ शैतान मरदूद से। इसको इस्तआज़ा या तअव्वुज़ भी कहते हैं। औज़ु कहते हैं मैं पनाह चाहती हूँ, मैं पनाह में आती हूँ, आई सीक रेफ्यूज, आई टेक रेफ्यूज। इसका जो है ये लफ्ज जो है औज़ुन से आया है, माना है किसी की पनाह में आ जाना, किसी की प्रोटेक्शन में आ जाना, किसी की प्रोटेक्शन हासिल करना। प्रोटेक्शन हासिल करने की गर्ज से किसी से चिमट जाना, टू सीक प्रोटेक्शन फ्रॉम समवन अगेंस्ट सम हार्म, अगेंस्ट सम डेंजर। ओके, किसी से चिमट जाना फॉर द सेक ऑफ प्रोटेक्शन, टू फील सेफ। इंसान की फितरत में यह है कि जब वो कोई डेंजर महसूस करता है तो फौरन वो पनाह लेना चाहता है किसी की, किसी शख्स की, किसी जगह की,
किसी चीज की। बच्चे भी देखिए, अगर उनको चाहे कोई डेंजर महसूस हो तो क्या करते हैं, जल्दी से मां से आके चिमट जाते हैं, राइट। जोर की बारिश तूफान से बचने के लिए लोग क्या कहते हैं करते हैं, घरों में पनाह लेते हैं। दुश्मन से बचने के लिए खिलों में पनाह लेते हैं। अब यहाँ किसी शख्स या जगह की नहीं बल्कि अल्लाह की प्रोटेक्शन हासिल कर रहे हैं, हम उसकी पनाह में आ रहे हैं। आऊजो, मैं पनाह चाहती हूँ, मैं पनाह में आती हूँ, बिल्लाही अल्लाह ताला की। मिन से, किससे, किसके अगेंस्ट, मैं अल्लाह ताला की पनाह में आती हूँ किसके अगेंस्ट, किससे बचना चाहती हूँ मैं। कौन है दुश्मन, कौन है एनिमी, क्या है हार्म, क्या है डेंजर, किससे बचकर अल्लाह की प्रोटेक्शन में आ रही हूं मैं। अशैतान, शैतान शैतान को शैतान जो है शतन से है, माना है बहुत दूर, टू बी फार, टू बी डिस्टेंस फ्रॉम एनीथिंग गुड, हर तरह की भलाई से दूर होने को शतन कहते हैं। ओके अब वो शैतान जिसका हम लोग जिक्र करते आ रहे हैं कि शैतान इज द वन हु डिस्ट्रैक्ट्स अस, हु पुल्स अस आउट ऑफ द नमाज, तो उस शैतान से प्रोटेक्शन के लिए, उससे बचने के लिए हम अल्लाह ताला की उस शैतान से बचने के लिए अल्लाह ताला के प्रोटेक्शन में आते हैं। शैतान को शैतान क्यों कहा गया, क्योंकि वो अल्लाह ताला की रहमत से बहुत दूर है। अर-रजीम, ये इंटरेस्टिंग वर्ड है, शैतान अर-रजीम है, यानी कि शैतान का एडजेक्टिव है, यानी कि वो उस शैतान अर-रजीम लफ्ज जो है शैतान को और ज्यादा डिस्क्राइब कर रहा है, और ज्यादा इंफॉर्मेशन दे रहा है अबाउट शैतान, कि शैतान अर-रजीम है। अब ये रजीम क्या है, एडजेक्टिव मतलब फॉर एग्जाम्पल लंबा आदमी, मोटी लड़की, तो इट इज गिविंग मोर डिस्क्रिप्शन अबाउट दैट पर्सन, राइट। तो शैतान का मोर डिस्क्रिप्शन इज गिविंग दिस वर्ड अर-रजीम। तो रजीम का माना क्या है, रजम से है, यानी कि रजम किया हुआ, पत्थर मारा हुआ, रिजेक्टेड, धुतकारा गया, एकस्ट, लानत जदा, फेंका हुआ, भगाया गया। तो औज़ु बिल्लाह पढ़कर एक बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन में आ जाते हैं, अल्लाह की रहमत के साए में हम लोग आ जाते हैं। यहाँ पर एक चीज मैं छोड़ दी, औज़ु बिल्लाह लफ्ज में डेस्परेशन है, क्योंकि ये जो एक लफ्ज है, ये जो लफ्ज है ना, औज़ु, आई सीक रेफ्यूज, मैं पनाह चाहती हूँ, इसमें जो है, अब अरबी क्या हम पर समझाने की है नहीं है, लेकिन इतना समझ लीजिए कि औज़ु लफ्ज में बहुत डेस्परेशन है। देर इज वन मोर वर्ड विच इज यूज, के अस्तईज़ु, अस्तईज़ु का माना होता है कि आई वॉन्ट प्रोटेक्शन, लेकिन औज़ु में देर इज अ हायर लेवल ऑफ डेस्परेशन, के या अल्लाह प्लीज प्लीज मुझे प्रोटेक्शन चाहिए, डेस्परेटली मुझे जरूरत है प्रोटेक्शन की, ये इसमें आएगा। ओके तो ये मुझे असल क्या है तो अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग नुक्ता, ओके यहाँ पर नोट्स में नहीं है एंड इट विल नॉट बी देयर, जस्ट मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा ये, तो इसलिए आई वांट टू इंक्लूड। एक स्कॉलर ने इस रजीम लफ्ज को आगे एक्सप्लेन करते हुए फरमाया कि रजम जो है, रजम इज थ्रोइंग अवे, राइट, कोई भी चीज को फेंक देना, लेकिन ये मामूली फेंकना नहीं है, जैसे कि एक लड़के ने बॉल फेंका या फिर पिलो फेंकर हम खेलते हैं, दिस इज नॉट दैट काइंड ऑफ फेंकना। रजम यानी कि डिस्कार्ड कर देना, कोई भी चीज को रद्दी कबाड़ समझकर, यूजलेस समझकर फेंकने को रजम कहते हैं। गार्बेज समझकर, यूजलेस समझकर किसी चीज को फेंकने को रजम कहते हैं। ओके रजम इज टू थ्रो समथिंग यूजलेस लाइक गार्बेज, फजूल, बेकार चीज। तो यहां पर रजीम जो लफ्ज आया है शैतान के लिए, इट मीन्स के शैतान
एक बहुत ही ऐसी यूजलेस गार्बेज चीज है जिसको फेंका जा रहा है। तो शैतान हिमसेल्फ इज यूजलेस ट्रैश गार्बेज रद्दी कबाड़ क्योंकि, और ये वही इज ही यूजलेस, वही इज ही बेकार, वही इज ही ट्रैश बिकॉज वो अल्लाह ताला की रहमत से दूर है। कुरान में भी कई जगह आता है कि शैतान मलून है, लानत जदा है। तो इस बेकार सी जो है चीज से शैतान जो है, जो अर्रजीम है, इससे लानत जदा जो है, मनून जदा जो है इस शैतान से मैं अल्लाह ताला की रहमत में आती हूँ, अल्लाह ताला की प्रोटेक्शन में आती हूँ। अब इंशाल्लाह, अब जब हमने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया है तो इंशाल्लाह हम अल्लाह ताला की प्रोटेक्शन में आ जाएंगे। अब शैतान हमें कुछ नुकसान नहीं दे सकता। इस यकीन के साथ औज़ु बिल्लाह पढ़कर नमाज शुरू करिए। आमीन। अल्लाह ताला प्रोटेक्शन। फिर औज़ु बिल्लाह पढ़ना क्यों जरूरी है? सबसे पहले तो ये अल्लाह ताला का हुक्म है। فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ سورہ نحل کی آیت نمبر 98۔ نماز شروع کرنے سے پہلے قرآن شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنے کا حکم ہے۔ نماز میں ایک لمبا حصہ ہم قرآن پڑھنے میں گزارتے ہیں، اس لیے اعوذ باللہ پڑھنا ضروری ہے۔ پھر خشوع حاصل کرنے کے لیے نماز، دیکھیے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ جیسے کہ ہم لیے تھے پہلے کہ شیطان چاہتا ہی نہیں کہ ہم اللہ کے قریب ہوں، یہ کنیکشن ہمارا جڑے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اللہ کی تعالیٰ کی رحمتیں ہم پر ہو۔ اس لیے آپ دیکھیے کہ سب سے زیادہ شیطان نماز میں ہی بہکائے گا۔ نماز میں بھی نماز میں دیکھیے کتنے بار ہم لوگ کانسنٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اینڈ ہی کمز بیک، ہی ٹیکس اس آؤٹ آف دا صلا۔ تو اس لیے نماز کے بیچ میں بھی جب شیطان بہت بہکائے تو حکم ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر 3 بار لیفٹ سائڈ تھک تھک کر دیا جائے۔ اس لیے ہر وقت اس سے بچ کر اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہنا، اسپیشلی ان دا صلا، از ویری ویری امپورٹینٹ۔ اس سے ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے خشوع میں اضافہ ہوگا۔ پورے ایمان اور یقین کے ساتھ پڑھیں کہ ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پناہ میں لے چکا ہے اور انشاءاللہ ہم خشوع سے نماز پڑھیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی یہ دعائیں بھی پڑھتے تھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من نفخه ونفثه وهمزه، یا پھر اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفثه، یہ بھی کبھی کبھی موجود ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب لیتے ہیں ہم بسملہ۔ رحیم، بسم اللہ، شروع کرتی ہوں میں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ہم پہلے بھی لیے تھے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بارے میں اذکار 3 میں، کہ یہ جو لیٹر با ہے اس کے 17 میننگس ہیں عربک لینگویج میں۔ یہاں پر اس کا معنی ہوتا ہے کہ بی ساتھ، یعنی کہ ود دا ہیلپ آف، اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ۔ اب بسم اللہ کا ٹرانسلیشن ہے اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ۔ سوال اٹھتا ہے اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ کیا؟ یہ بلینک چھوڑا گیا ہے۔ یہ ایک ٹائپ ہے عربک لینگویج میں، اٹ سیمز کہ قرآن میں بھی اس طرح کا بہت زیادہ بار اس طرح سے آیا ہے کہ جب کوئی سینٹینس کہتے ہیں اور آگے بلینک ہوا کرتا ہے، اٹ از فار دا پرسن ٹو فل اٹ۔ جیسے کہ اللہ اکبر ہم نے لیے تھے نام، اللہ از گریٹر دین ڈیش، اسی طرح اللہ کا ساتھ نام اللہ کے ڈیش۔ اس کا مطلب ہے کہ جب کبھی ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں، اللہ کے نام کے ساتھ میں کھاتی ہوں، اللہ کے نام کے ساتھ ڈیش میں سوتی ہوں، اللہ کے نام کے ساتھ ڈیش میں باہر جاتی ہوں، تو یہاں پر اللہ کے نام کے ساتھ میں نماز پڑھتی ہوں۔ تو اللہ کے نام کے ساتھ میں نماز پڑھتی ہوں، اللہ تعالیٰ کون ہے، کیا ہے اس کی صفات، کیا ہے اس کی کوالٹیز؟ الرحمن الرحیم، دونوں مبالغے کے صیغے ہیں، بہت زیادہ رحم کرنے والے، بہت زیادہ رحم کرنے والا۔ ایک ہی روٹ سے ہے رحمان، صرف رحم کرنے والا نہیں، بہت زیادہ رحم کرنے والا۔
इंतहाई दर्जे तक उसकी रहमत जो है इंतहाई दर्जे की है और लामहदूद है, लिमिटलेस है, फिर नाकाबिले यकीन, अनबिलीवेबल है और अबंडेंटली है, बहुत ज्यादा है और उसकी रहमत जो है इट नोज नो बाउंड्रीज, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है। यू कैन वी कैन नॉट इमेजिन, उसकी रहमत को हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, उतना ज्यादा अल्लाह ताला रहमान है, उतना ज्यादा अल्लाह ताला रहम करने वाला है, एक्सट्रीमली मर्सीफुल है अल्लाह ताला। फिर रहीम सिर्फ रहम करने वाला नहीं बल्कि मुसलसल ये जो रहमत अबंडेंटली है, एक्सट्रीमली है, इट इज नॉट फॉर अ लिटिल टाइम, इट इज कॉन्स्टेंट, मुसलसल रहम करने वाला, कंटिन्यूसली रहम करने वाला, नॉन स्टॉप रहम करने वाला, नेवर एंडिंग है उसकी रहमत। तो अल्लाह ताला अर्रहमान भी है और रहीम है, और अर्रहीम भी है मतलब यह है कि अल्लाह ताला बहुत ज्यादा रहम करने वाला है और ये अल्लाह ताला की रहमत हमेशा है, मुसलसल है। कुछ स्कॉलर्स ने यह भी कहा कि रहमान से मुराद अल्लाह ताला की रहमत तमाम ह्यूमैनिटी पर है, हर मखलूक पर है, चाहे वो काफिर हो, चाहे वो काफिर हो, चाहे वो फाजिर हो, हर पर, हर इंसान पर। और रहीम जो है अल्लाह ताला की क्वालिटी सिर्फ ईमान वालों के लिए, आखिरत में अल्लाह ताला सिर्फ रहीम होगा। फिर कुछ बातें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर, हमारे दीन में ये, हमारा दीन हमें ये सिखाता है कि हम हर काम से पहले अल्लाह ताला का नाम ले। सुन्नत नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही जो है तालीम रही है कि हर मामला, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह, उठो तो बिस्मिल्लाह, बैठो तो बिस्मिल्लाह, खाओ तो, बाहर जाओ तो, अंदर आओ तो, बाथरूम जाओ तो, कपड़े पहनो तो, कपड़े उतारो तो, हर हर हाल में अल्लाह ताला का नाम लेना, चाहे वो काम अहम हो, चाहे वो काम गैर अहम हो, हर मामले में अल्लाह ताला का नाम लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कई फायदे हैं, यहाँ पर वी विल डिस्कस फ्यू। सबसे पहले अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाती है, जो भी काम हम अल्लाह ताला का नाम लेकर करते हैं उसमें अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाती है, हमें हर काम में अल्लाह ताला की मदद चाहिए। वी आर डिपेंडेंट ऑन हिम इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ आवर लाइफ, नमाज पढ़ने के लिए भी उसकी मदद चाहिए क्योंकि फिर उस काम में बरकत हासिल हो जाती है। जैसे कि हम दुआ इस सप्ताह में लिए थे, तबारक का अल्लाह ताला का नाम लेने से उस काम में बरकतें हासिल हो जाते हैं, उस काम में बरकतें हासिल होने का सोर्स क्या है, अल्लाह ताला का नाम लेना। तो इंशाल्लाह हम नमाज में जब बिस्मिल्लाह कहेंगे तो उसमें खुशू आएगा इंशाल्लाह और उसमें बरकतें हासिल होंगी। फिर शैतान से हिफाजत, हिफाजत बहुत सारी अहादीस से वी हैव प्रूव, वी हैव डिस्कस्ड दिस अर्ली आल्सो कि अल्लाह का नाम लेने से शैतान जो है भाग जाता है। जैसे कि घर में एंटर होने की हदीस है, शैतान कहता है कि यहाँ पर खाने के लिए तुमको कुछ नहीं, रहने के लिए जगह नहीं, फिर खाना खाते वक्त अगर बिस्मिल्लाह जो है पढ़ लिए तो क्या करता है शैतान, देता है, अगर नहीं पढ़े तो फिर वो हमारे साथ खाने लगता है। तो यहाँ हम डिस्कस किए कि नमाज के वक्त भी शैतान कितना बहकाता है, तो उसको सबसे पहले तो हम औजुबिल्लाह पढ़कर भगाए, अब बिस्मिल्लाह पढ़कर भगाएंगे इंशाल्लाह ताला, तो इससे हमारी नमाजों में खुशू पैदा होगा और नमाज हम इंशाल्लाह और ज्यादा कंसंट्रेशन के साथ पढ़ सकेंगे। صلاه اتصالي بربي إلهي لقياه أنس والسجود له ارتقاء يحب سجودي ويغسل ذنبي وتحفني فيها ملائكة السماء صلاة اتصالي مليك يوم الدين يدعوني نداء كي أستعين بنوره وهداه يصغي إلي ويستجيب الأمنيات ويزيدني أملا بنيل رضا حي على الصلاة حي على الحياة
يملأ سمعها نداء.